बुलाते हैं अलाउद्दीन आसाम से सर को। प्लीज वेलकम। जी मैम, थैंक यू। मैं ऋषा सर, गुड मॉर्निंग। माय रिचार्ज आयुर्वेदा मॉर्निंग सर। आज मैम मैं बोलूँगा इस तुलसी के बारे में। एक दिन मेरे घर में एक रिलेटिव आया था। उसके साथ एक बच्चा था। खांसी का प्रॉब्लम था। मैंने सिर्फ एक बूंद मुंह में डाल दिया था विदाउट वाटर। तो जितना वक्त मेरे घर में था, मैंने खांसी का कोई आवाज़ नहीं पाया था। तो उसका पापा ने मांगुल भी एक किया है, दूसरा का ऑर्डर किया है। इस इतना ही इसके बारे में। थैंक यू मैम। जी बहुत अच्छे सर, बहुत अच्छे। अभी ये तुलसी का भी जो यहाँ पर सर ने हमें टेस्टिमोनियल बोला है, वैसे ही हमारे बहुत सारे जो प्रोडक्ट है आप उनके बारे में ही बोलो, क्योंकि एक तुलसी ऐसा है कि बहुत सारे जो बीमारियां नहीं बोल सकते हम, लेकिन एक ऐसा हब जैसे क्वीन ऑफ हब बोलते हैं, तो बहुत गुणकारी है। फ्रेंड्स, मैं ये भी यहाँ पर बोलना चाहूंगी कि जो थोड़े हम कॉम्बिनेशन देते हैं, प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन, वो अगर आपने ऐसा कुछ दिया है तो वो भी आप शेयर करें, क्योंकि जैसे हम एक डिजीज या कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो कॉम्बिनेशन में देते हैं, उसका रिजल्ट होता ही है। तो मैं सभी से फ्रेंड से बोलूंगी जी कि आप बिंदास तरीके से अपना जो टेस्टिमोनियल बोल सकते। अभी